सब्खेरियत सब्खेरियत देर रात आई हो क्या मेरे बारे कोई खुआप देखा तेरे दिल में वस्वसे उठे या जमाने के जब्र का सैलाब देखा सासें तेज हैं तुमार्य डर गई हो क्या कोई जवाब नहीं देती मर गई हो क्या यह मोटी जो बए मुश्किल जो बए मुश्किल समिए समन्दर से निकलकर साहिल प्या है और दूट गया है क्या वह तुम्हारा मोती जो बमुश्किल गहरे समंदर से निकल कर साहिल पे आब एठा है रूट गया है क्या वो तुम्हरा दोस्थ क्या हुआ राप्ता तूट गया है क्या अरे ताजूब ना करो नुकसान थोड़ा हुआ है नहायत मुश्किल काम है जिन्दा रहना भी तूटी सांसों को हवा से जोड़ा हुआ है खैर तुम कहां किसी की मानती हो मेरा ख्याल उस लड़की को तुम जानती हो और कहो कोई तबदीली आई है तुमें या अब भी यूही बेख्याली में आटा चानती हो तुम्हें रुस्वा करो मकसद नहीं है तुमसे इश्क है बेहद नहीं है तुम्हारा होना बहुत जरूरी था कभी हाँ कभी था मगर अब नहीं है तुम बैठ भी जाओ थकान होती है मुनाफिकों का दिल नहीं होता दुकान होती है कि ठक गई हो बैठ भी जाओ थकान होती है मुनाफिकों का दिल नहीं होता, दुकान होती है, तामीर में लगती है एक उम्र सुनो, तब जाके जिन्दगी मकान होती है, चार दीवारें तो थी, छत ही नहीं थी, तुम मौका कैसे देती, महलत ही नहीं थी, मौका कैसे देतीं, तुम्हें महलत ही नहीं थी, तुम अपने फैसले पे कभी रंज न करना, मुझे में खुझ से लड़ने की ताकत ही नहीं थी, कौसर अब ये बातें परेशान नहीं करती, किसी की भी उदासी मुझे हैराण नहीं करती, बस एक ही अदा वो मुझे ते कि नहीं है इच कहती हां नहीं करती कि सच्चे शेर को दाज से दुआये मिलती हैं इश्क निभा सको तब ही वफाये तेरा बीमार हूं तुझसे ही तवक्कोव है मुझे वरना बाजार में सारी दवाये तेरा बिमार हूं तुझसे ही तवक्व है मुझे वरना वाजार में सारी दवाएं मिलती हैं कल शाम मैंने देखा उसकी खिड़की पर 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 उसकी जिससे उमीद नहो उससे जफाएं मिलती हैं उसकी रूह पे क्या जचेगा मौला यहां तो बस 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 उसके शाने पर गुरूर है तुम्हारी जुल्फों को उसके शाने पर गुरूर है जिसके कंदों से कई घटाएं मिलती हैं हमने यही सोच महबत कर ली थी इश्क में मरते वक्त जजाएं मिलती हैं हमसे एक भी दुनिया संभा लिना गई पैदाइश के वक्त दो दुनियां मि बढ़ते हैं कौसर मसले हल नहीं होते बढ़ते हैं जहां तक्रार में दिल नहीं अनाए मिलती है कि जख्म ने दिल से कहा है आहिस्ता बोलो तिल का ताड़ बना है आहिस्ता बोलो जख्म ने दिल से कहा है आहिस्ता बोलो तिल का तार बना है आहिस्ता बोलो आहिस्ता इसलिए बोलो कि कोई सुन लेगा किसी ने सुन भी लिया है आहिस्ता बोलो उची आवाज हमारे भी गले में है मौजुद यहां चिलाना मना है आहस्ता बोलो ऊची आवाँज हमारे भी गले में है मौझू यहां चिलाना मना है आहस्ता बोलो हां वो खंजर मेरे ही नाम से खरीदा गया कतल मैंने ही किया है आहिस्ता बोलो, तुम्हें तो हर वक्त मेरे बेटे से शिकायत है, वो भी सो के उठा है, आहिस्ता बोलो जुर्म संगीन हो, तो भी फासी नहीं होती, कानून हमने भी पड़ा है, आहिस्ता बोलो तेरा हर लफज समझना है मुझे जाने जा अभी महौल ही क्या है आहिस्ता वोले रकीब से मिलने की खुशी में हुई जाती हो पागल कोसर दिल जल रहा है आहिस्ता वोले यह दो लाइन जाइस को सुनना जरूरी है कि खुबसूरत है मौत बस मरने का सलीका होना चाहिए खुश्बूए बदन इत्र रूहसादी रंग तीखा होना चाहिए कि अब मौत आए तो यह धेर ठिकाने लगे कि अब मौत आए तो यह धेर ठिकाने लगे है मरने में हमको कितने जमाने लगे कि अब मौत आए तो यह धेर ठिकाने लगे है मरने में हमको कितने जमाने लगे कि अब के भेजियो मौला कोई सुनने वाला कि अब के भेजियो मौला कोई सुनने वाला यह नहीं किया और अपनी सुनने लगे कानों में देर तक एक नाम गुंचता रहा कानों में देर तक एक नाम गुंचता रहा भूल गए बात अपनी जो ही बताने लगे तका है आज उसको पहली मरतबा साकी तेरे जान क्या लगेंगे वो होट पैमाने लगे नजर मिलाई देखा मू फेर लिया गुरूर से आशिक नहीं हूं मैं तो नकरे क्यों दिखाने लगे बस इसी बात ने बिगाड़ा है होसला मेरा बुझाने लगे शम्मा वो मेरा हाथ बचाने लगे क्या वो वक्त नहीं आएगा जब क्या मेरे मॉला क्या वो वक्त नहीं आएगा जब यार रूट जाए और गलियों में नचाने लगे कौसर वो रुकसत हो गई है मेरी जिंदगी से तो बस इसलिए यूही मेहंदी रचाने लगे कि शायर नहीं जो काबिले गौर का शायर नहीं जो काबिले गौर का शायर नहीं और भी खूब रंगों में रंगती है सुखनवरी जिंदगी और भी खूब रंगों में रंगती है हयात सुखनवरी गंगी शायर सिर्फ जफाओ जोर का शायर नहीं वो एहतरा में यार है उसको किसी का डर नहीं शायर है अपने शेर का किसी और का शायर नहीं है यह जौन के बारे सुना जाने लोग क्या क्या कहते थे है सरफिरा और बद्तमीज किसी तौर का शायर नहीं है सर फिरा और बद्तमीज किसी शोर का किसी तौर का शायर नहीं शायर का होता है कौसर जुहूरे किरदार इश्क से जरा भी है अना मौजूद जरा भी है अना मौजूद जेरे गौर का शायर नहीं तेरे आमाल तेरी जात से परे हैं बहुत तेरे आमाल तेरी जात से परे हैं बहुत ये लड़की तेरी आउकाद से परे हैं तेरे आमाल तेरी जात से परे हैं बहुत, ये लड़की तेरी आउकात से परे है बहुत, तु छोड़ रही है मैं बस देखता हूँ, तु छोड़ रही है मैं बस देखता हूँ, तेरी बात मेरी बात से परे है बहुत, जो मेरे मुस्तक्बिल में तेरा नाम लिखे, वो कलम मे छेरी दमात से पड़े हैं बहुत काघस के टुकुड़े हमें जुदा नहीं कर सकते पागल महबत काघजात से फरे सकते हुआ वह वह वहा किया दो मुलाकात हुई थी तुमसे सिलसलाइज हाथ साथ से परे हैं बहुत सारे मसले बगैर बोले ही हल हो जाएं अगर ये अंदाज जीत और मात से परे है बहुत जिनके खेट सुखे हैं और आखें नम हैं जिनके खेट सुखे हैं और आखें नम हैं ऐसे ही कई गाउं बरसाथ से परे हैं बहुत मुनाफिकों से तो बात ही क्या की जाए इनका लहजा सिफा से परे है बहुत जानता हूं वो मेरे घर नहीं आएगी कि जानता हूं वो मेरे घर नहीं आएगी उसकी डोली मेरी डोली उसकी वाराज से परे है बहुत कि तेरा गम ही काफी था हलाक करने को कि तेरा गम ही काफी था हलाक करने को और यह गम गम हयात से परे है बहुत यहां सिर्फ मरा हुआ इश्क दफन है साहिव मेरी लाश वारदात से परे है बहुत और अभी कहां आजाद हुए हमकोसर मौत कैदे हयात से परे है बहुत तस्वीरे वहदत और कभी हजरत समझते हैं तुझे चाहने वाले दिल की शोहरत समझते हैं तुझे तेरे जीते जी जो अखर जाते थे तेरे नाम से उनके जवां कुन बे फिल हकीकत समझते हैं तुझे तेरे कॉलो फेल जुलमत में हैं शिद्दत तलब हारे हुए तलाशे सुकूने तबियत समझते हैं तुझे सेरे महताव कवाकिब आओ करते हैं चलो अंदाज तखहिल से बेहिदायत समझते हैं तुझे जोन तुबे साखता है ल्गीरों में तेरी अम्मल सोजो साज अजल है लकीरों में तेरी जितने सुखनवर हैं अफ़जल उलिबादत समझते हैं तुझे नालाए नीमशब यह है कि तेरी याद है तुझ को किताब कट तुझे खसरत समझते हैं तुझे बेहोशो बेखुद हैं तेरे नूर से रोशन हैं हम, तेरे होने से तेरी बदालत समझते हैं तुझे, शरीयते कलाम तुस्से सीखना चाहते हैं हम, किसने कहा कमज कयामत समझते हैं तुझे, अंदाजो अलफाज क्या कौसर के पास कुछ नहीं, एक खसलत कद्रो मंजिलत समझते हैं तुझे,